लेक्चर में हम लोग ब्रेकडाउन के बारे में स्टडी करेंगे। देखिए, जब हम लोगों ने आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स देखी थी डायोड की, तो हम लोगों ने देखा था, जब रिवर्स बायसिंग के अंदर हम लोगों ने देखा था कि करंट जो है एक पॉइंट पे सडनली क्या हो रही थी, इंक्रीज हो रही थी। वैसे तो हम लोगों ने बोला था कि रिवर्स बायसिंग के अंदर एक फिक्स अमाउंट की करंट फ्लो होती है, दैट इज आई नोट, ठीक है, जिसको हम लोगों ने रिवर्स सैचुरेशन करंट या फिर माइनॉरिटी करंट या रिकम्बिनेशन करंट नाम दिया था। तो हम लोगों ने बोला था कि वो एक्सटर्नल वोल्टेज पर डिपेंड नहीं करती है और वो आप वोल्टेज कितना भी इंक्रीज करो वो उतनी ही फ्लो हो जाएगी। बट हम लोगों ने देखा था कि अगर हम वोल्टेज इंक्रीज करते जाए तो एक पॉइंट पे वो क्या हो रही थी, करंट आपकी रिवर्स बायस में एकदम से सडनली क्या होती थी, इंक्रीज होती थी। तो उस पॉइंट को बोलते हैं ब्रेकडाउन, ठीक है। तो एक्चुअल में क्या होता है कि डायोड का ब्रेकडाउन हो जाता है और वो करंट एकदम से उसके अंदर फ्लो होने लग जाती है ज्यादा क्वांटिटी के अंदर, ठीक है। जनरली तो क्या होता है कि जो नॉर्मल आपका पीएन जंक्शन डायोड आप लोग लेंगे और उसके अंदर अगर आप लोग वोल्टेज इंक्रीज करते रहेंगे तो वो उसमें हीट बहुत ज्यादा जनरेट होगी और वो जल जाएगा। तो ब्रेकडाउन का प्रोसेस जब हो रहा है उसमें, तो साइंटिस्ट ने एक स्पेसिफिकली ब्रेकडाउन पर्पज के लिए अलग से डायोड उसके अंदर क्रिएट किए, ठीक है, वो बनाए, ठीक है। तो उनकी कुछ एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज होती है कि वो प्रॉपर्टीज मेंटेन करके आप लोग डायोड ऐसे क्रिएट बना सकते हैं कि वो ब्रेकडाउन रीजन में चले जाए और वो हीट उसमें इतनी ज्यादा जनरेट ना हो और वो जो जले नहीं, उनका जो डिस्ट्रॉय ना हो डायोड, ठीक है, वो ब्रेकडाउन रीजन में भी प्रॉपरली वर्क करे। तो इसके लिए हमारे पास इन्होंने एक उसकी जो डोपिंग है वो चेंज कर देते हैं, डिप्लेशन विथ का वो क्या रखते हैं, वो उसके अकॉर्डिंग हमारे डायोड जो है वो कंस्ट्रक्ट होते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो ब्रेकडाउन होता है वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है जीनर ब्रेकडाउन और एक होता है एवलांच ब्रेकडाउन। तो इस ईडीसी के अंदर आपको जीनर और एवलांच की बस थोड़ा सा थियोरेटिकल पार्ट की इनमें प्रोसेस क्या होती है बस वो स्टडी करना है, और बाकी जीनर डायोड की जो डीसी एनालिसिस है वो हम लोग एनालॉग के अंदर करेंगे, ठीक है। तो देखिए, जीनर डायोड के अंदर एक्चुअल में क्या होता है, सबसे पहले तो ये दोनों के लिए मतलब ब्रेकडाउन होने के लिए आपका जब भी आप लोगों को चाहिए कि आपका डायोड ब्रेकडाउन रीजन में जाए, तो उसके लिए जो जंक्शन जो विथ है आपकी डिप्लेशन विथ, वो आपकी नैरो होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो क्या होनी चाहिए, नैरो विथ होनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए, जीनर ब्रेकडाउन के अंदर क्या होता है, हम लोग स्टडी करते हैं जीनर ब्रेकडाउन की। तो जीनर ब्रेकडाउन के अंदर क्या रहता है, देखिए, जीनर ब्रेकडाउन होता है रिवर्स बायस के अंदर, एवलांची भी रिवर्स में ही होता है। अब ब्रेकडाउन रिवर्स में क्यों होता है वो हम लोग देखते हैं। देखिए, हमने ये इक्विलिब्रियम पे एनर्जी बैंड डायग्राम की स्टडी की है। ये आपका एनर्जी बैंड डायग्राम ऐसे रहता है, ठीक है। तो जब फॉरवर्ड बायस होता है तो हमने बोला था कि ये जो गैप है ये क्या हो जाता है, कम हो जाता है, मीन्स ये ऊपर शिफ्ट हो जाता है और ये नीचे शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। बट जब आपका रिवर्स बायस होता है तो ये गैप क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। ये गैप इंक्रीज होके क्या होगा कि ये तो शिफ्ट हो जाएगा नीचे और ये शिफ्ट हो जाएगा ऊपर, ठीक है। तो ये क्या होंगे, दोनों कॉन्साइड कर जाएंगे, ठीक है। अगर आप लोग क्या करेंगे, ये दोनों को क्या करेंगे, कॉन्साइड कर जाएंगे, मीन्स आपका इस साइड ईवीपी आ जाएगा और इस साइड आपका ईसीएन आ जाएगा। तो ये आपके हो जाते हैं रिवर्स बायस के अंदर। अगर आप लोग उसकी डोपिंग अगर अच्छे से की जाए, डोपिंग का ध्यान रखा जाए, जो डिप्लेशन विथ है उसका ध्यान रखा जाए, तो क्या हो जाएगा, ये कॉन्साइड हो जाएंगे। तो ये क्या हो जाएंगे, कॉन्साइड हो जाएंगे। और आपका जो स्ट्रक्चर, जो आपके ये जो एनर्जी बैंड डायग्राम है वो क्या होगा कि इस साइड आपका ये ईवीपी आ जाएगा और इसी साइड आपका ईसीएन आ जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से क्या जाएंगे, ये कॉन्साइड कर जाएंगे। अब देखिए, हमको पता है कि वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में क्या इलेक्ट्रॉन जाता है तो कंडक्टिविटी उसकी इंक्रीज हो जाती है। तो अब क्या होगा, पहले तो उसको कुछ एनर्जी जंप करनी पड़ती थी कंडक्शन बैंड में जाने के लिए, बट अब इसको कोई एनर्जी जंप नहीं करनी पड़ेगी, सीधा यहाँ से यहाँ जा सकता है। तो एक टनलिंग फिनोमिना इसके अंदर आ गया। क्या आ गया, एक टनलिंग फिनोमिना आ गया। मतलब अब इसको कोई एनर्जी चेंज नहीं करनी पड़ी, सीधा इससे इसमें शिफ्ट हो सकता है, ठीक है। बट इसमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जो आपकी विथ है, जो आपकी डिप्लेशन विथ है, वो क्या होनी चाहिए, आपकी नैरो होनी चाहिए। अगर ये नैरो नहीं हुई तो ये यहाँ पे टनलिंग फिनोमिना अकर नहीं होगा, ठीक है। तो ये इसकी बेसिक रिक्वायरमेंट है कि जो आपकी डिप्लेशन विथ है वो क्या होनी चाहिए, नैरो होनी चाहिए। तो यहाँ पे टनलिंग फिनोमिना हो जाएगा, मतलब इजीली यहाँ से क्या हो जाएंगे, बहुत सारे
शिफ्ट हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में, तो कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। मतलब हमारे पास अब इलेक्ट्रॉन और यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन गए तो यहाँ पे होल्स बन गए, तो अब दोनों जगह हमारे पास क्या आ गए, चार्ज कैरियर्स आ गए। तो चार्ज कैरियर आ गए तो अब क्या होने लगेगी, करंट फ्लो होने लग जाएगी। तो इसीलिए इसके अंदर रिवर्स बायसिंग के अंदर जब आप डोपिंग को मेंटेन रखते हैं और आपकी डिप्लेशन विड्थ को कम रखते हैं तो क्या होता है, टनलिंग फिनोमिना होने लगता है और करंट आपकी सडनली इंक्रीज हो जाती है, और वो उसको हम लोग बोलते हैं जीनर ब्रेकडाउन। ठीक है, जीनर ब्रेकडाउन को हम लोग, ये सिंबल होता है जीनर ब्रेकडाउन का ऐसा। ठीक है, तो ये जेड टाइप का जीनर है ना, तो जेड टाइप का ऐसे रहता है। ठीक है, डायोड के साथ में। तो दिस इज ऑल अबाउट जीनर ब्रेकडाउन। बाकी इसकी जो डीसी एनालिसिस है, जो इसकी और डिटेल्ड स्टडी है, जो ये वोल्टेज रेगुलेटर की तरह वर्क करता है, इसके अक्रॉस एक वीजे ड्रॉप आ जाता है, वो सारा एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स सब्जेक्ट के अंदर आप लोगों को बताया जाएगा। ठीक है, फिर हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एवलांच ब्रेकडाउन। तो एवलांच ब्रेकडाउन के अंदर क्या रहता है, देखिए जब आपका डायोड रिवर्स बायस के अंदर रहता है तो उसके अंदर एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट हो जाता है, ये हम लोगों ने देखा था। और इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करता है, इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ड्रिफ्ट फिनोमिना होता है, मतलब जो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स है वो क्या होते हैं, ड्रिफ्ट होते हैं। ठीक है, तो अब उसके अंदर क्या रहता है, सपोज करो कि एक जो इलेक्ट्रॉन है वो ड्रिफ्ट हुआ। ठीक है, अब वो ड्रिफ्ट होकर क्या करेगा, सपोज करो कि वो रिकम्बाइन नहीं हुआ या फिर कुछ वो नहीं गया, उसने क्या किया, सिलिकॉन एटम के साथ कोलिजन कर लिया, उसका वो कोलाइड हो गया सिलिकॉन एटम के साथ, और उसकी एनर्जी इतनी हाई थी कि उसने क्या किया, उस सिलिकॉन एटम से एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर दिया, फ्री कर दिया। अब जब उस एक इलेक्ट्रॉन ने सिलिकॉन एटम से एक और इलेक्ट्रॉन फ्री कर दिया तो एक इलेक्ट्रॉन और होल जनरेट हो गया, सिलिकॉन एटम से एक फ्री इलेक्ट्रॉन हुआ और अंदर जो पहले से था वहां पर होल आ जाएगा। तो अब एक हमारे पास क्या हो गया, इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन आ गए। अब ये दो इलेक्ट्रॉन और आगे गए, ये दो इलेक्ट्रॉन ने चार सिलिकॉन एटम से रिलीज करवाए इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, और ये चार इलेक्ट्रॉन्स, वहां से चार इलेक्ट्रॉन्स मिले, अब और इलेक्ट्रॉन्स आ गए, ये चार इलेक्ट्रॉन और आपके मल्टीपल सिलिकॉन एटम से कोलाइड करेंगे और वहां से और इलेक्ट्रॉन्स को फ्री कराएंगे। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आपके मिल जाएंगे, आपको फ्री चार्ज कैरियर मिल जाएंगे और सडनली क्या होने लग जाएगी, आपकी करंट फ्लो होने लग जाएगी। तो यही बस आपका एवलांच फिनोमिना होता है। ठीक है, तो इसके अंदर थोड़ी डोपिंग जो है जीनर्स के कंपैरिजन में हाई रखते हैं और ये रिवर्स बायस में वर्क करता है। ठीक है, एवलांच भी क्या होगा, आपका रिवर्स बायस में ही होगा। ठीक है, तो देखिए ऐसे होता है, एक इलेक्ट्रॉन गया सिलिकॉन एटम से, इसने कोलाइड करवाया और इससे दो इलेक्ट्रॉन फ्री करवा दिए। अब ये दो इलेक्ट्रॉन कहाँ गए, सिलिकॉन एटम के पास गए, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन और फ्री हुए, फिर ये चार इलेक्ट्रॉन ऐसे करके आपके मल्टीपल एक चेन बन जाएगी और आपका एवलांच फिनोमिना अक्कर हो जाएगा। ठीक है, और देखिए अगर हम लोग बात करें रिवर्स बायस के अंदर, तो इस पॉइंट पे मतलब जीनर जो ब्रेकडाउन है ना वो आपका कम वोल्टेज पे हो जाता है और जो एवलांच ब्रेकडाउन है वो आपका थोड़ा हाई वोल्टेज पे होता है। ठीक है, सपोज करो ये 5 वोल्ट पर, -5 वोल्ट पर आपका जीनर ब्रेकडाउन हो जाएगा, तो लेट्स से ये -8 वोल्ट पे आपका ब्रेकडाउन होगा। ठीक है, तो जो एवलांच ब्रेकडाउन है वो थोड़ा सा हायर वोल्टेज पर होता है, मैग्नीट्यूड की मैं बात कर रही हूँ। ठीक है, तो दैट्स ऑल अबाउट योर जीनर एंड एवलांच ब्रेकडाउन। तो अब हम लोग क्वेश्चंस देखेंगे कुछ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। सो थैंक यू सो मच, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।